अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं बनाने जा रही हूँ चुक्के की भाजी गोश्त। इसके लिए हम लेंगे 3 मीडियम साइज़ की प्याज, तेल, मटन, इसी के साथ ही लेंगे हम चुक्के की भाजी जो कि मैं 10 बंडल्स ली थी। अदरक, लहसुन, नमक, हल्दी, लाल मिर्ची, कोतमीर, करियापत्ता और हरी मिर्ची। अब हम एक बर्तन में तेल डाल लेंगे। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा हम इसमें प्याज ऐड करेंगे और प्याज को एक 5 मिनट्स के लिए फ्राई कर लेंगे। इसमें इस तरह से आप एक 5 मिनट्स तक प्याज फ्राई कर लीजिए। अब हम इसमें डालेंगे मटन। इसी के साथ ही हम इसमें डाल देंगे अदरक, लहसुन, हल्दी, नमक और लाल मिर्ची। ये सब डालकर हम इसे एक 5 मिनट्स के लिए अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरह से आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए। जो हमारे मटन का कच्ची स्मेल जो रहती वो निकल जाती इससे, इसीलिए आप अच्छे से इसे मिक्स कर लीजिए। अब इस पॉइंट पर आप इसमें पानी ऐड करिए। मैं 1 ग्लास पानी इसमें ऐड करी थी और अब आप इसे ढककर मीडियम फ्लेम पर एक 15 मिनट्स तक पका लीजिए। 15 मिनट्स के बाद ये इस तरह से दिखने लगेगी। अब हम इसमें चुक्के की भाजी ऐड कर लेंगे। इसमें पानी वगैरह आप कुछ भी मत डालिए, इसी से गल जाएगा। ये जो पानी है सालन में, इसी से ये भाजी भी गल जाएगी। इस तरह से आप एक 5 to 7 मिनट्स इसे पकने दीजिए। ये देखिए आप, प्याज भी अच्छे से, गोश्त भी अच्छे से हो गया, प्याज भी अच्छे से गल गई और चुक्के की जो भाजी थी वो भी अच्छे से हमारी गल चुकी है। अब आप एक 5 मिनट्स तक इसे अच्छे से भून लीजिए और अब इस पॉइंट पर आप कोतमीर, करियापत्ता, हरी मिर्ची डाल के एक 2 मिनट्स के लिए स्लो फ्लेम पर इसे ढककर पकने दीजिए। ये देखिए आप, अब मैं आपको डिश आउट कर बताऊंगी। ये आप चावल के साथ या रोटी के साथ भी खा सकते हैं। फ्रेंड्स, मेरे और भी वीडियोस चैनल पर मौजूद है, आप लोग ज़रूर देखिए। ये देखिए आप, अगर आपको वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। देखिए मैं आपको डिश आउट कर बताई हूँ। अल्लाह हाफिज़। थैंक्स फॉर वॉचिंग।